نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے مواعظ کا سلسلہ چل رہا ہے. ذم النسیان کے نام سے حضرت کا یہ واعظ چل رہا ہے جس میں بات چل رہی تھی کہ دنیا میں اگر انسان کسی کے ساتھ تعلق رکھتا ہے، دوستی کرتا ہے، تو اس کے نفس تعلق پر اکتفا نہیں کرتا بلکہ اس تعلق میں ترقی کرنا چاہتا ہے، اس کے کمال کو حاصل کرنا چاہتا ہے. اسی طرح حق تعالیٰ کے ساتھ تعلق ہے، حق تعالیٰ کے ساتھ جو تعلق ہے اس میں ضابطے کے تعلق پر کفایت کر رکھی ہے، نفس تعلق پر، اور اس تعلق کے اندر ترقی نہیں کرنا چاہتا. اور اس کی مثال یہ بیان کی، مثلا مستحبات ہیں، نوافل ہیں، اس کا اہتمام نہیں، مطلب کیا کہ اسے غیر ضروری سمجھتے ہیں. اور خود حضرت نے اپنا واقعہ بیان کیا کہ بچپن میں نوافل کا پابند تھا، مگر طالب علمی کے زمانے میں جب منیت المصلی پڑھی تو سوچا کہ مستحبات کو چھوڑ دیا تو گناہ تو نہیں ہے، نفل چھوڑ دیا کوئی گناہ تو نہیں ہے، تو وہ سب ترک ہو گئے. اور بعد میں پھر پچھتاوا ہوا کہ وہ حالت اچھی حالت نہیں تھی، وہ حالت بری حالت تھی. تو اس پر یہ بات چل رہی تھی، فرمایا کہ اس میں شک نہیں کہ ہم اس کی شان کے موافق عمل نہیں کر سکتے، مگر اپنے مقتضائے حال کے موافق تو کر سکتے ہیں. دنیا میں رات دن دیکھا جاتا ہے کہ لوگ سلاطین کے سامنے، بادشاہوں کے سامنے ہدایا اور تحائف لے کر جاتے ہیں، اور جانتے ہیں کہ بادشاہ کی شان کے موافق ہمارا ہدیہ نہیں ہو سکتا، مگر اس کا یہ اثر کبھی نہیں ہوتا کہ ہدیہ دینا ہی موقوف کر دیں، بلکہ جتنا اپنے سے بن پڑتا ہے کوشش کر کے عمدہ سے عمدہ ہدیہ پیش ہی کرتے ہیں. اسی لیے مثل مشہور ہے کہ ہدیہ تو دوسرے کی شان کے موافق ہو یا کم از کم اپنی ہی شان کے موافق ہو. بس ہم کو اپنی ہمت اور طاقت کے موافق عمل کرنا چاہیے، اور میں اطمینان دلاتا ہوں کہ حق تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے اتنا ہی عمل کافی ہے. اپنی استعداد کے مطابق جو عمل کر لیا، اللہ کی رضا کے لیے کر لیا، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اتنا ہی کافی ہے. ظاہر ہے کہ ان کی شایان شان تو نہیں ہو سکتا، لیکن اتنا بھی کافی ہے جتنا آپ کر سکتے ہیں. آپ اپنی طاقت سے زیادہ نہ کیجئے. حق تعالی نے بندے کو اس کا مکلف نہیں کیا کہ وہ حق تعالی کی شان کے موافق عمل کرے، بلکہ اسی قدر کا مکلف کیا کہ وہ اپنی طاقت و ہمت کے موافق عمل کرے. تو اب یہ کتنی بڑی غلطی ہے کہ ہم مستحبات کو اس لیے ترک کر دیں کہ حق تعالی کا حق تو ادا ہو ہی نہیں سکتا. یہ اور بات ہے کہ کسی وقت مستحب کو کسی مصلحت شرعی کی وجہ سے ترک کر دیا جائے، مثلا لوگوں کو یہ بتلانے کے لیے کہ یہ فعل واجب نہیں، یا سفر میں رفقاء کی رعایت سے نفل وغیرہ کو چھوڑ دیا جائے تاکہ وہ انتظار سے پریشان نہ ہو، یا کسی وقت تعب کی وجہ سے اپنی راحت کے لیے ترک کر دیا جائے، کہ شرعاً اس وقت ترک مستحبات پر ملامت نہیں، چنانچہ راحت حاصل کرنے کے لیے تو حدیث میں وارد ہے ان نفسی کا علی کا حقاً و ان علی عینی کا حقاً، یعنی تمہاری جان کا بھی تم پر حق ہے اور تمہاری آنکھوں کا بھی تم پر حق ہے.
मगर बिलावजह तर्क करना इससे हदीस में पना आई है, क्योंकि ये सुस्ती और काहली है कि जानबूझकर आदमी अमल छोड़ता चला जाए, तो सुस्ती और काहली है जिसके मुतालिक हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल अज्ज़ि वल कसल, ए खुदाया इज्ज़ और सुस्ती से आपकी पनाह चाहता हूँ। पता चला कि ये सुस्ती काहली ये अच्छी चीज़ नहीं है, इससे अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी है, आदमी सुस्त हो जाए, काहिल हो जाए, काम का ना रहे। खूब समझ लीजिए कि तलब राहत और चीज़ है, यानी एक आदमी है उसको आराम का तकाजा है तो आराम कर ले, लेकिन ये नहीं कि 6 घंटे आराम के बाद फिर सुस्ती है, फिर सुस्ती है, फिर काम नहीं होता। तो तलब राहत और चीज़ है कि जब आदमी थका हुआ है, 10-15 घंटे काम किया है, अब आराम कर ले, तो तलब राहत वो है। तलब राहत और चीज़ है और सुस्ती और चीज़ है, दोनों को एक समझना गलती है। तलब राहत का तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमर फरमाया कि तुम्हारी जान का भी तुम पर हक है, तुम्हारी आंख का भी तुम पर हक है, और इसके लिए बाद सहाबा को तर्क मुस्तहिबात और तकलील नवाफिल की तरगीब दी, और सुस्ती से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी, काहिली से, सुस्ती से। अब समझिए कि तलब राहत और सुस्ती में फर्क क्या है। तलब राहत उस वक्त हुआ करती है कि जब आदमी अपनी ताकत के माफिक काम कर चुका हो, उसको हुक्म है कि बस ताकत से ज्यादा ना करो, जाकर आराम करो। और सुस्ती यह है कि अपनी ताकत और हिम्मत के माफिक काम भी ना करे, निकम्मा नाकारा रहे, बल्कि थोड़ा सा करके अमल को छोड़ दे, अपने काम को छोड़ दे। इससे पनाह आई है, अल्लाह के हबीब ने इससे पनाह मांगी है। गरज खुदा ताला के साथ हमारा बड़ा ताल्लुक है, इसके लिहाज से मुस्तहिबात भी जरूरी हैं। ये मैं उस शुबे का जवाब दे रहा हूँ जो मेरे इस कॉल पर हुआ था कि खुदा ताला के काम का हर हर जुज जरूरी है, क्योंकि कुरान में मुस्तहिबात का जिक्र भी है और उनको गैर जरूरी समझा जाता है। तो मैंने बतला दिया कि तालीम उनकी भी जरूरी है, क्योंकि उनके बरकात तो समरात बेशुमार हैं। चुनाचे एक बरकत तो यह है कि बाज़ औकात मुस्तहिबात, जायज काम मुस्तहिबात, मासियत से माने हो जाते हैं, अल्लाह की नाफरमानी से रुकावट बन जाते हैं। क्योंकि जो शख्स तहज्जुद और इशराक का पाबंद होगा, वो बनिस्बत उस शख्स के मासी से ज्यादा बचेगा जो महज 5 वक्त के फराइज ही अदा करता है। और इसमें अलावा खासियत के एक तबीई राज यह है कि मुस्तहिबात की पाबंदी से ये शख्स दीनदार, तहज्जुद गुजार मशहूर हो जाता है। तो इस लकब के साथ कि भाई फला आदमी तो बड़ा नेक है, तहज्जुद भी पढ़ता है, इशराक भी पढ़ता है, अब लोगों का एक नेक गुमान कायम हो गया। तो इस लकब के साथ, इस गुमान के साथ गुनाहों के इर्तिकाब से वो खुद भी शर्माने लगता है कि लोग तो मेरे बारे में क्या कहते हैं, मैं कैसे गुनाह करूं। और बाज़ औकात कोई फेले मुस्तहब हक तआला को ऐसा पसंद आ जाता है कि वही नजात का जरिया बन जाता है। चुनाचे सैबू ये एक नहवी है जो अकीदे के लिहाज से मोतजली है और अकाइद फासिदा पर सख्त अजाब नार का इस्तेहकाक होता है, मगर मरने के बाद उनको किसी ने ख्वाब में देखा और पूछा कि खुदा ताला ने तुम्हारे साथ क्या मामला किया, कहा कि मुझे बख्श दिया। पूछा किस बात पर बख्श दिया, कहा कि एक नहव के मसले पर मेरी नजात हो गई। और वो मसला यह है कि मारिफा की बहस में नजात ने इख्तिलाफ किया है, आरफुल मारिफ कौन है, किसी ने जमीर मुतकल्लिम को आरफुल मारिफ कहा, किसी ने जमीर मुखातब को, मैंने ये कहा कि लफ्ज अल्लाह आरफुल मारिफ है, लफ्ज अल्लाह आरफुल मारिफ है, इससे बढ़कर कोई मारिफा मुतय्यन नहीं, क्योंकि लफ्ज अल्लाह में बजुज ज़ात हक के किसी का एहतमाल ही नहीं। हक तआला ने इस बात पर फरमाया
कि तुमने हमारे नाम की बहुत तआज़ीम की, जाओ तुमको बख्शा गया। सुभान अल्लाह। देखिए उस नहवी की मगफिरत ऐसे अमल मुस्तहब पर की गई जो उसने सवाब की नीयत से भी ना किया था, बल्कि मसअला नहव के तौर पर एक बात कही थी मगर उसी पर फजल हो गया, और बावजूद फसाद अकीदा और इस्तेहकाक के नार के बख्श दिया गया। इसी तरह एक बुजुर्ग जाड़े की रात में, यानी सर्दी की रात में चले जा रहे थे। रास्ते में एक बिल्ली का बच्चा देखा जो सर्दी से ठिठर रहा था, उनको रहम आ गया और उसको गोद में उठाकर घर लाए और लिहाफ में छुपा लिया। जब इंतकाल हो गया तो पूछा गया, बतलाओ हमारे वास्ते क्या लाए हो? उन्होंने बहुत सोच साध कर ये ख्याल किया कि और आमाल तो मेरे किसी काबिल नहीं, उनको मैं क्या पेश करूं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ईमान की दौलत हासिल है और उसमें रिया वगैरह भी कुछ नहीं हो सकता, बस ईमान को पेश करना चाहिए, इसलिए अर्ज किया कि मैं तौहीद लाया हूं। वहां से एतराज हुआ, अतज़कुरु लैलतल लबन, के जरा वो दूध वाली रात भी याद है? उसमें एक वाकया की तरफ इशारा था कि एक रात इन बुजुर्ग ने दूध पिया था, उसके बाद पेट में दर्द हो गया। सुबह को उनके मुंह से ये बात निकल गई कि रात दूध पिया था, उससे पेट में दर्द हो गया। हक ताला ने इस वाकया को याद दिलाकर तौहीद पर गिरफ्त फरमाई कि यही तौहीद का दावा है कि हमको छोड़कर तुमने दूध को मौसर कहा और दर्द के फेल को उसकी तरफ मंसूब किया कि दूध से पेट में दर्द हो गया। अब तो ये बेचारे थर्रा उठे। फिर इरशाद हुआ कि तुमने अपने दावे की हकीकत तो देख ली कि जिस चीज जो तौहीद पेश की उसका यह हाल निकला। अब हम तुमको एक ऐसे अमल पर बख्शते हैं जिसकी बाबत तुमको ये वहम भी न था कि ये मूजिब नजात हो जाएगा। तुमने एक रात एक बिल्ली के बच्चे को जो सर्दी से मर रहा था अपने लिहाफ में सुलाया था, उसने तुम्हारे हक में दुआ की थी। उस बिल्ली के बच्चे ने तुम्हारे हक में दुआ की थी जो हमने कबूल कर ली। जाओ आज उस बिल्ली के बच्चे की दुआ पर तुमको बख्शते हैं। तुमने हमारी एक मखलूक पर रहम किया था तो हम इसके ज्यादा मुस्तहिक हैं कि तुम पर रहम करें। तो साहिबो मुस्तहिबात में ये इनायात और बरकात हैं। अहदीस में ऐसे बहुत वाकयात हैं कि बाज लोगों की एक अदना फेल मुस्तहब पर मगफिरत हो गई। चुनाचे एक फाहिश औरत का किस्सा हदीस में आता है कि उसने गर्मी की दोपहर में एक कुत्ते को देखा जो प्यास के मारे जमीन की तर मिट्टी चाट रहा था। उसको रहम आया और पास ही एक कुआं था, उससे पानी निकालकर कुत्ते को पिलाना चाहा, मगर देखा कि कुएं पर डोल है ना रस्सी है, कुछ भी नहीं। अब ये सोचने लगी कि पानी कैसे निकालूं, क्यों कर निकालूं। मिसल मशहूर है कि जरूरत ईजाद की माँ है, कि जब जरूरत होती है तो कोई ना कोई चीज आदमी ईजाद कर लेता है। आखिर उसने एक तरकीब निकाली, वो ये कि अपनी ओढ़नी को तो रस्सी बनाया, दुपट्टा जो ओढ़नी होती है, और पैर में चमड़े का मोजा था उसे डोल बनाया और उस ओढ़नी में बांधकर उससे पानी निकाला और वो निकालकर कुत्ते को पिलाया। फिर कुछ दिनों के बाद उसका इंतकाल हो गया। तो हदीस में आता है कि उस फाहिशा औरत की मगफिरत इस अमल पर हो गई कि एक अल्लाह की मखलूक पर तरस खाया था, उसे पानी पिलाया था। लीजिए सारी उम्र तो सियाहकारी में गुजारी और एक जरा से अमल मुस्तहब पर मगफिरत हो गई। वाकई सच है रहमत हक बहाना मी जोयद, रहमत हक बहाना मी जोयद। अल्लाह ताला की रहमत बहाना ढूंढती है, रहमत हक कीमत नहीं मांगती कि कोई कीमत हो कि बदला हो, नहीं, मगफिरत का बहाना ढूंढती है। इसलिए अमल को हकीर न समझो, ना मालूम कौन सा अमल उसको पसंद आ जाए और कौन सा अमल वहां पे काम आ जाए। मगर इसके ये माना नहीं है कि रहमत पर भरोसा करके अमल ही छोड़ दो। आजकल इस मजाक के लोग भी हैं
जिन पर वाकयात रहमत के सुनने से ये असर होता है कि वो अमल की जरूरत ही नहीं समझते। बात यह है कि इन हिकायात की मिसाल बारिश जैसी है, और यही क्या, जितने भी नुसूस हैं सबकी यही मिसाल है। तो बारिश फी नफ्सी ही निहायत लतीफ और रूह परवर है, मगर उसका असर हर महल की काबिलियत और आम काबिलियत के मुनासिब जुदा होता है। अगर उम्दा जमीन है तो बारिश से उसमें फूल फुरवाली और उम्दा फल पैदा होंगे, और अगर शोर जमीन है, नमक वाली जमीन है, उसमें जितनी बारिश होगी उतने ही कांटे और झाड़ झंकार पैदा हो जाएंगे। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बारा के दर लताफत तबाश खिलाफ नेस, दर बागे लाला रुयत दर शोरा बूम खस। फरमाते हैं कि बारिश कि उसकी लताफत तबा से इख्तिलाफ नहीं, वो तो पाकीजा पानी है जो ऊपर से आता है ताहिर तैयब, तो उसकी लताफत तबा से इख्तिलाफ नहीं, बल्कि जमीन की काबिलियत में इख्तिलाफ है कि जमीन कैसी है। बाग लाला उगता है और बंजर जमीन झोंड और झंकार, वहां पे झाड़ियां उग जाती हैं। इसी तरह वाकयात रहमत को सुनकर दो असर होते हैं। जो लोग अलीलुल मिजाज हैं वो तो समझते हैं कि जब हक ताला एक जरा से नुक्ते पर बख्श देते हैं तो फिर अमल की क्या जरूरत है, और जो शरीफुल मिजाज हैं वो इसको सुनकर पहले से ज्यादा इताअत पर गिरते हैं और कहते हैं, तसद्दुक अपने खुदा के जाऊं ये प्यार आता है मुझको इंशा, तसद्दुक अपने खुदा के जाऊं यानी अपने अल्लाह के कुर्बान जाऊं, तसद्दुक अपने खुदा के जाऊं ये प्यार आता है मुझको इंशा, इधर से ऐसे गुनाह पहम उधर से वो दम बदम इनायत। बल्कि मैं एक नई बात कहता हूं कि बाज़ औकात बिदू सजा के माफी दे देने पर अहले दिल इस कदर शर्मिंदा होते हैं कि कुछ सजा मिल जाती तो इतने शर्मिंदा ना होते, सजा मिल जाने पर तो कुछ शर्मिंदगी कम हो जाती है, मगर संगीन जुर्म को वैसे ही माफ कर देना तो गोया उनको ज़िबा कर देना है। अब तो मारे निदामत के वो जमीन में गड़ जाते हैं, ये एक हालत है जिस पर गुजरती है, वही इसको समझ सकता है, और जिसने इस हालत को समझा होगा वो इस आयत की तफसीर बेतकल्लुफ समझ लेगा। फअसाबकुम गम्मन बिगम्मिल लिकै ला तहज़नू अला मा फातकुम, सो खुदा ताला ने तुमको पादाश में गम दिया बसबब गम देने के, ताकि तुम मगमूम न हो उस चीज पर जो तुम्हारे हाथ से निकल गई है। इसका किस्सा यह है कि जंगे ओहद में बाज़ सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम से एक गलती हो गई थी, वो ये कि सैयदना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग शुरू होने से पहले जब लश्कर की सब बंदी फरमाई तो 50 आदमियों को पहाड़ की एक घाटी पर मुतय्यन फरमा दिया, ऊंची पहाड़ी की घाटी थी इस पर, उस पर खड़ा कर दिया और उनसे इरशाद फरमाया कि तुम यहां से बिदू मेरी इजाजत के हरगिज न हटना, ख्वाह हमारे ऊपर कुछ ही हालत गुजर जाए, इस घाटी की इस कदर हिफाजत की ये जरूरत थी कि इस रास्ते से दुश्मन के आ जाने का अंदेशा था, और ये घाटी लश्करे इस्लाम के पुश्त पर थी, अगर दुश्मन की फौज का एक दस्ता उधर से आ जाता और एक दस्ता मुकाबिल से होकर लड़ता तो मुसलमान बीच में गिर जाते, और जाहिर है कि आगे पीछे दोनों तरफ से लश्कर का गिर जाना सब खतरनाक है, इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ बंदी करते हुए उस घाटी पर एक जमात को ताकीद के साथ मुतय्यन फरमाया। खुदा ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुव्वत इंतजाम भी ऐसी अता फरमाई थी कि गैर अखवाम भी उसको तस्लीम करती हैं, हत्ता के वो तो अशाअत इस्लाम को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुव्वत अक्लिया ही का नतीजा समझते हैं, तो वो हमसे भी ज्यादा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुव्वत अक्लिया के मौतकिद हुए कि जिस चीज को हम इमदाद गैबी का नतीजा समझते हैं वो उसको भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुव्वत अक्लिया पर महमूल करते हैं। इस इंतजाम के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लश्कर इस्लाम को हमले की इजाजत दी, और अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ी ही देर में मुसलमानों को खुली पता हासिल हुई कि अबू सुफियान बिन हर्ब जो उस वक्त लश्कर कुफार के सरदार थे मां लश्कर के भाग पड़े और झंडा भी गिर गया,
अबू सुफियान की बीवी हिंदा बिनत उतबा भी भागी और भागते हुए उनके खलखाल और पिंडलियां तक खुल गईं। गरज कुफार को शिकस्त से फाज हुई और मुसलमान उनके ताकुब में दौड़े। अब इन 50 आदमियों में इख्तिलाफ हुआ जो घाटी पर मुतय्यन थे। अल्लाह ताला कहने दी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आखिरतु लिल मुत्तकीन والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم آمين.